इस वीडियो को जब आप गौर से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये हिरन एक सांप को काफी मजे के साथ चबा चबा कर खा रही है। लेकिन हिरन तो शाकाहारी होती है, तो वह यह जहरीला सांप कैसे खा सकती है? दरअसल इसके दो मेन रीजंस हैं। रीजन 1, जब किसी शाकाहारी जानवर को लंबे समय तक खाना नहीं मिलता है तो वह भुखमरी की वजह से मांस भी खा जाते हैं। रीजन 2, डेली घास फूस खाने की वजह से इन एनिमल्स में आयरन, कैल्शियम एंड सॉल्ट जैसे इंपॉर्टेंट मिनरल्स की कमी हो जाती है, जिसे पूरा करने के लिए यह मांस भी खा जाते हैं। अरे वाह, आज कितने दिनों के बाद सांप खाने को मिला, मजा ही आ गया।